दोस्तों अभी मुझको यहाँ से अभी ऊपर जाना पड़ेगा दोस्तों। अभी आप देख सकते हो वो जगह आपको प्रॉपर्ली दिखाना होगा तो वैसे जाना पड़ेगा। बहुत सारे हाय व्यूअर्स, फिर से स्वागत है एक नए ब्लॉग में। और दोस्तों आज हम जाने वाले हैं एक बहुत ही सुंदर जगह पर दोस्तों। वो आप लोग भी जाते होंगे, वो वहाँ पर है दोस्तों। और बहुत दिन भी हो गए मैंने ब्लॉग नहीं डाला है। सो दोस्तों आज हम ब्लॉगिंग करेंगे और चलते हैं दोस्तों अभी वीडियो। सो दोस्तों आप अगर देख ही रहे हो दोस्तों कितना अभी थोड़ा थोड़ा बारिश भी हो रहा है और क्लाउडी डे भी हो रहा है दोस्तों। अभी देखो दोस्तों अभी मैं जंगल रास्ता ही जा रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि जल्दी पहुँच जाएगा वहाँ पर जहाँ पर मैं जा रहा हूँ दोस्तों। अभी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा दोस्तों अभी मैं कहाँ जा रहा हूँ। अभी जब पास पहुँच जाएगा तो मैं बता दूंगा आपको। बहुत ही अच्छा जगह है दोस्तों, आप लोग भी जाते होंगे कुछ कुछ लोग वहाँ पर। सो चलते अभी। दोस्तों अभी मैं आ चुका हूँ दोस्तों फॉरेस्ट कॉलोनी में दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑफिस है, ऑफिस है दोस्तों। सो दोस्तों आप देख सकते हो अभी ये मेरा स्कूल है। अभी आप देख सकते हो अभी यहाँ पर ऊपर बहुत काम चल रहा है। अभी दोस्तों 21 में ही अभी हमारा स्कूल स्टार्ट होगा। अभी तो नहीं हुआ है, अभी काम चल रहा है अभी यहाँ पर। सो दोस्तों अभी हम जहाँ पर जा रहे थे वो हम अभी वहाँ पर पहुँचने ही वाले हैं दोस्तों। अभी थोड़ी दूर है अभी दोस्तों। अभी चलते दोस्तों वहाँ पर, मैं आपको बता दूंगा वो क्या है अभी वहीं पर ही। सो दोस्तों अभी जहाँ पर हम जा रहे थे वो शिव मंदिर है दोस्तों। अभी आपको मैं अंदर भी दिखाऊंगा अभी। तो दोस्तों यहाँ के स्थानीय लोग तो दोस्तों यहाँ शिव मंदिर बोलते हैं दोस्तों। अभी आप देख सकते हो गणेश लॉर्ड भी अभी आप देख सकते हो। दोस्तों आप यहाँ पर भी देख सकते हो, पर भी गणेश लॉर्ड ही है अभी यहाँ पर गणेश लॉर्ड। कृष्णा भी है अभी। राम लक्ष्मण सीता अभी आप देख सकते हो दोस्तों। सो दोस्तों आप वीडियो को देखते रहे, हम एक और जगह भी जाएंगे दोस्तों। अभी तो यहाँ पर खुला हुआ नहीं है तो मैं आपको भी अंदर का भी दिखा दूंगा। अभी देखते हैं दोस्तों ये खुलता है कि नहीं, तो आपको यहाँ से जूम करके तो दिखा सकता हूँ। फिर भी शिवलिंग है दोस्तों उसके अंदर, अभी आप देख सकते हो। तो यहाँ पर भी एक छोटा सा शिवलिंग। दोस्तों ये शायद तुलसी का प्लांट है अभी। तो आप देख सकते हैं धन्यवाद भी लिखा है अभी आप देख सकते हो बोर्ड पर। और दोस्तों एक और खास चीज़ दोस्तों यहाँ पर अभी हवन करने के लिए अभी बनाया हुआ है दोस्तों। अभी सीमेंटेड तो आग भी है दोस्तों इसके अंदर। अभी आग में दोस्तों राख बोलते हैं इसको दोस्तों। ऊपर भी चलते हैं, ऊपर भी एक चीज़ है दोस्तों अभी आपको दिखाऊंगा। दोस्तों आप देख सकते हो अभी यहाँ पर भी एक छोटा सा मंदिर है दोस्तों। अब तो दोस्तों शायद थोड़ा खुला होगा, मैं थोड़ा यहाँ से भी आपको एक झलक दिखा दूंगा। अगर
देख सकते हैं यहाँ पर। और दोस्तों जो आप यहाँ देख सकते हो दोस्तों, ये छठ पूजा के लिए अभी तो छठ पूजा आया नहीं है दोस्तों। जब छठ पूजा आएगा तो यहाँ पानी भर देंगे दोस्तों। मैंने तो नहीं देखा था पर आते बहुत सारे लोग दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि अभी माउंटेन एरिया की वजह से यहाँ पर अभी रिवर्स पॉइंट्स ज़्यादा नहीं है दोस्तों अभी, इसकी वजह से यहाँ पर एक आर्टिफिशियल बनाया हुआ है। और दोस्तों ये अभी साई मंदिर से लगता है दोस्तों, बाल विकास ऐसा तो यहाँ पढ़ने आते हैं दोस्तों, वही आप बोल सकते हैं। यहाँ पर अब ताला है दोस्तों, अब यहाँ संडे को ही खुलता है अभी। हॉल जैसा है दोस्तों अंदर पढ़ने के लिए। तो ऊपर भी है एक, मैं आपको डायरेक्ट दिखाता हूँ दोस्तों अभी ऊपर। दोस्तों आप देख सकते हैं एक ब्यूटीफुल सा कॉटेज है, जैसे जापान में होता है, जैसे जापान में भी ऐसे होता है ना, आपने जापानीज मूवी देखा होगा तो। इतना बड़ा पेड़ है दोस्तों अभी यहाँ पर भी, हरियाली ज़्यादा है दोस्तों यहाँ पर अभी। दोस्तों ये भी बंद है दोस्तों, पर यहाँ पर बोर्ड्स में कुछ लिखा है, सर्व टू द मैन इज सर्व टू द गॉड। दोस्तों कोटेशन लिखा हुआ है अभी, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है अभी, और ये क्या है नेपाली की हिंदी में पता नहीं दोस्तों किस में लिखा है। दोस्तों मैं तो अच्छे से नहीं पढ़ सकता, आप पढ़ना चाहते हो पढ़ लीजिए। दोस्तों अभी तो मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों, अभी सुबह सुबह ही मंदिर के दर्शन हो गया दोस्तों। और आपको एक और चीज़ दिखाना होगा दोस्तों, वीडियो पर बने रही। एक और चीज़ है आपके लिए, चलते दोस्तों अभी उस चीज़ की तरफ भी। वो चीज़ नहीं दोस्तों, जगह है अभी मैं आपको दिखाऊंगा ऊपर। ऊपर ही है दोस्तों, यहाँ पे से ऊपर नहीं दोस्तों, नीचे जाकर ऊपर है दोस्तों, अभी आपको दिखाऊंगा। दोस्तों अभी मुझको यहाँ से अभी ऊपर जाना पड़ेगा दोस्तों। अभी आप देख सकते हो वो जगह आपको प्रॉपर्ली दिखाना होगा तो ऐसे जाना पड़ेगा। बहुत सारा सीढ़ी है दोस्तों, जब मैं यहाँ तक क्रॉस कर जाऊँगा मैं आपको बताऊँगा अभी। और बहुत दिन क्लाउडी हो गया, दिन दुम गया दोस्तों। दोस्तों अभी मैं इतना रास्ता चढ़ के आ गया दोस्तों, सांस पे अभी फूल रहा है अभी, देख सकते हो कहाँ से आया हमें नीचे से अभी। और दोस्तों और ऊपर जाना होगा अभी मुझे, चलते चलते दोस्तों ऊपर की तरफ भी। यहाँ से भी जाते हैं तो दोस्तों बहुत लॉन्ग पड़ता है शॉर्टकट। मैं ऐसे ही ठीक है दोस्तों, मैं आपको उस जगह दिखाना चाहता हूँ दोस्तों, क्योंकि अभी मैं आपको ऊपर चढ़ के चढ़ने के बाद दिखाता हूँ। सो अभी दोस्तों अभी जहाँ पर जा रहा हूँ उसका गेट अभी देख सकते हैं यहाँ पर। सो दोस्तों अभी फाइनली डेस्टिनेशन में अभी मैं आ चुका हूँ दोस्तों। अभी मैं आपको दिखाता हूँ अभी दोस्तों, पत्थर के ऊपर दोस्तों नीचे से आकर अभी ठंड भी लग रहा है पर गरम लग गया दोस्तों इतना चढ़ने के बाद। फाइनली पहुँच चुका हूँ दोस्तों अभी। सो दोस्तों अभी इस जगह को दोस्तों मानी लगान बोलता है दोस्तों। दोस्तों अभी यहाँ पर पांगलाप्सो भी यहाँ पर ही होता है दोस्तों ज़्यादातर।
दोस्तों अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी आग डाल के दोस्तों इंसेंस डाल के अभी जलाता हूँ दोस्तों, अभी तो नहीं है। तो देखो स्पेनिश भी अभी यहाँ पर रोपा गया है अभी। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर बुद्धा का भी दोस्तों बहुत सारे अभी मूर्ति का स्कल्पचर जैसा बनाया हुआ है, आप देख सकते हो रॉक पर। ये अभी का नहीं है, बहुत सारा हो गया दोस्तों। बहुत दोस्तों सुंदर कलाकृति अभी स्कल्पचर किए हुए हैं दोस्तों अभी। दोस्तों अभी आप देख सकते हो ऊपर भी कुछ लिखा गया है दोस्तों, तिब्बती में और बुद्धिज्म लैंग्वेज में अभी। तो दोस्तों मुझे नहीं पढ़ना नहीं आता, पर आपको पढ़ना आता है तो देख लीजिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हो वो एक बड़ा क्लियर टैप बनाया हुआ है दोस्तों अभी। क्या है अभी दोस्तों मैं आपको भी आगे जाकर दिखाऊंगा अभी। लगता है दोस्तों जो फाउंडर्स है यहाँ का दोस्तों उन लोगों ने लिखा हुआ है अभी इंग्लिश में दोस्तों पूरा। जैसे देख सकते हो द ग्राउंड फ्लोर हाउस द स्टैचू ऑफ द छोलिन ट्रिम्सुम धर्मा किया दोस्तों, बहुत सारे लिखा हुआ है अभी यहाँ पर। कुछ मीनिंग होगा दोस्तों इसका भी अभी। दोस्तों आप देख सकते हैं ये मेन दोस्तों मॉन्स्ट्री है दोस्तों अभी। दोस्तों अभी तो ये बंद है क्योंकि दोस्तों जब पूजा होता है दोस्तों तभी ये ओपन होता है दोस्तों, अभी तो ओपन नहीं है दोस्तों। पर भी दोस्तों ओपन नहीं होगा आज भी दोस्तों, बाहर से दर्शन पाना भी ठीक ही है दोस्तों। अभी अंदर जाने हुए इक्वली दोस्तों अभी। दोस्तों प्लांट्स अभी देखिए कितना अच्छा पॉट दोस्तों अभी सीमेंटेड पॉट है दोस्तों, और बैठने के लिए दोस्तों यहाँ पर बैठने के लिए बनाया हुआ है अभी। दोस्तों यहाँ पर अगर आप क्लियर दिन में आते हो ना दोस्तों सुबह 5-6 बजे दोस्तों जब सनराइज होता है ना, यहाँ से बहुत सुंदर दिखता है अभी। मैं भी आपको एक दिन दिखाने की कोशिश करूँगा यहाँ का सनराइज, बहुत सुंदर दिखता है दोस्तों।
दोस्तों फिर क्या हो गया दोस्तों, ये रेस्टोरेंट में कहाँ से लाया होगा अभी। दोस्तों यहाँ पर भी अभी दोस्तों यहाँ पर पिज्जा अभी दोस्तों बहुत बड़ी सिस्टम पर आप सकते हो। ये भी अभी ऊपर बनाया हुआ है अभी। दोस्तों आप देख सकते हैं घर जैसा अभी यहाँ बना हुआ है दोस्तों, पर ये अभी चीफ गेस्ट के लिए दोस्तों जो यहाँ पर पाना घूमने के लिए दोस्तों गेस्ट आता है दोस्तों, वो ये पर ही रुकता है अभी। और दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ गया तो लाइक भी कर दो, और दोस्तों आप चैनल पर नहीं नया हो तो दोस्तों लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिए। दोस्तों शेयर कीजिए इस वीडियो को भी, अभी आपकी वजह से अभी 200 भी हो जाएगा। और दोस्तों मैं बहुत खुश हो जाऊँगा कि दोस्तों आप लोग भी अभी बहुत सपोर्ट कर रहे हैं अभी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों। ऐसे वीडियो के लिए दोस्तों कमेंट भी